यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे पेड़ कर रखा है एक। हाँ बतौला, ये देख सकते हैं यहाँ पर स्रोत बंद हो चुका है पूरा। ये देख सकते हैं धुंध के कारण यहाँ पे कैमरा साफ भी नहीं आ रहा है। और यहाँ पे पूरा हो चुका है, यहाँ पे पूरा कारनामा। ये था जहाँ से पोल था, ये है पोल, इन टूट चुका है यहाँ से। ये देख सकते हैं आप, वहाँ तक जा रखा है टूट के। अब समझ लो आप मिठाई गांव वाले कि अब यहाँ पर लाइट नहीं आने वाली एक दिन तक। ये देख सकते हैं, यहाँ देखिए वहाँ से पेड़ उखड़ा है और यहाँ तक आ रखा है पेड़ उखड़ के। देख सकते हैं आप, यहाँ पे देखिए ये है पेड़ की जड़ की। ये इससे जाना दीदी